सत्य सविस्तर छत्रपती संभाजीनगर रेल्वे स्टेशन फलकावर उर्दू भाषेतील नाव काढल्यावरून वाद उर्दू भाषेचा एवढा तिरस्कार का एस निवेदन तीन वर्षापूर्वी औरंगाबाद शहराचे छत्रपती संभाजीनगर असे नामकरण करण्यात आले होते मात्र येथील रेल्वे स्थानकाचे नाव पूर्वीप्रमाणे औरंगाबाद रेल्वे स्थानक असेच होते आता या स्थानकाचे नाव अधिकृतपणे छत्रपती संभाजीनगर रेल्वे स्थानक असे करण्यात आले आहे नावासंदर्भातील राजपत्रात मराठी हिंदी आणि इंग्रजी भाषेतील नावांचा उल्लेख करण्यात आला होता मात्र स्थानकावरील फलकावर उर्दू भाषेतील नावाचाही समावेश असल्याने नव्या वादाला तोंड फुटले मध्य रेल्वेकडून दिलेल्या माहितीनुसार दक्षिण मध्य रेल्वेच्या नांदेड विभागाअंतर्गत या स्थानकाचे नाव बदलण्यास मंजुरी देण्यात आली आहे पूर्वी औरंगाबाद स्टेशनचा कोड ए डब्ल्यू सी असा होता तर आता छत्रपती संभाजीनगर रेल्वे स्थानकाचा सा नवा कोड सी पी एस एन असेल परंतु स्टेशन फलकावर मराठी इंग्रजी भाषेत छत्रपती संभाजीनगर लिखित फलकातून उर्दू भाषेतील उल्लेख का वगळण्यात आला म्हणून एस डी पी आयद्वारे एक निवेदन देऊन रेल्वे फलकावर शहराचे नाव उर्दू भाषेतही असावे अशी मागणी करण्यात आली आहे आज हम एस डी पी आय का डेलिगेशन रेल्वे स्टेशन पर आया था आप पीछे देख रहे होंगे ये बोर्ड के ऊपर उर्दू नाम मिटा दिया गया है इससे पहले उर्दू नाम था उसके अंदर लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि उसको मिटा दिया गया है पहले तो हम नामांतरण के खिलाफ में है ये नामांतरण ही इलीगल और अनसंवैधानिक है हम पहली बात तो इसके खिलाफ में है और हमेशा रहेंगे एस हमेशा नामांतरण के खिलाफ में रहेंगे इस औरंगाबाद शहर के ठीक है आपने नामांतरण भी कर दिया जीआरबी पास कर दिया लेकिन आपको उर्दू भाषा के लिए क्यों आपको तकलीफ हो रही है क्या ये पॉलिटिकल एजेंडा है या ये इसको रंग भेद देना चाहते हैं हिंदू मुसलमान का क्योंकि मैं बता देना चाहता हूं कि उर्दू लैंग्वेज उर्दू भाषा जो है ये हिंदुस्तान के अंदर जन्मी है हिंदुस्तान के अंदर बनी है और हिंदुस्तान के अंदर पनपी है ये मैंने कह रहा सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है कि उर्दू लैंग्वेज यही की है तो इनको ये तकलीफ क्यों है उर्दू लैंग्वेज से ये आज बीजेपी हुकूमत हमारी महाराष्ट्र की सरकार जो ईवीएम से बने सीएम देवेंद्र फडणवीस को इतनी क्यों तकलीफ हो रही है उर्दू भाषा से कि ये हिंदू मुस्लिम कराना चाहते हैं हम सवेरे से औरंगाबाद रेलवे स्टेशन पर घूम रहे हैं हमको अभी तक ऑर्डर नहीं मिला कि ये उर्दू लैंग्वेज किसने हटाया किसने किसके बोलने पे आप ये उर्दू लैंग्वेज हटा रहे हैं कौन है इसके पीछे कौन षड्यंत्र रच रहा है अभी इलेक्शन आने वाले है इसलिए लोग हिंदू मुस्लिम की राजनीति करना चाहते है लेकिन हम साफ बता दे रहे हैं कि आज भी औरंगाबाद के अंदर और हिंदुस्तान के अंदर एक एस पार्टी है जो कभी भी हिंदू मुस्लिम होने नहीं देंगे और आज हम उसका सबूत है किसको यकीन नहीं आया किसको नींद में से जागे नहीं लोग कि आज औरंगाबाद रेलवे स्टेशन के ऊपर उर्दू लैंग्वेज मिटा दी गई है ये एक बहुत बड़ी हमारे लिए फिक्र की बात है और हम ये लेकर यहाँ पर आए हैं हम और ये भी कहना चाहेंगे कि दो तीन दिन के अंदर उर्दू लैंग्वेज अगर नहीं आती है तो हम सख्त कार्रवाई करेंगे यहाँ पे धरना आंदोलन करेंगे रेलवे स्टेशन हम रोकेंगे पुरी पब्लिक को कर, हम या पे खड़े कर देंगे आपको उर्दू लँग्वेज इतकी नफरत क्यों है आखिरकार मेरा नाम शाह समीर अहमद डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट एस डी पी औरंगाबाद आज आम्ही रेल्वे स्टेशन औरंगाबाद इथे आलेलो आहोत आमचा आज इथे येण्याचा उद्देश आहे की आपण मागे बघत असाल की या बोर्डावर फक्त इंग्लिश आणि मराठीमध्ये नाव टाकलेलं आहे आपण हे सर्वांना माहिती आहे की पूर्ण देशात आपण जर रेल्वेने प्रवास केला तर प्रत्येक ठिकाणी तिन्ही भाषांचा वापर केला जातो आणि उर्दू भाषाचा म्हणजे यांना काय आहे एवढा विरोध आहे या भाजपा सरकारला की यांनी उर्दू भाषेचं म्हणजे नावच इथून संपवलेलं आहे उर्दू भाषा ही मुस्लिमांची भाषा नाहीये सुप्रीम कोर्टाने सांगितलेलं आहे आणि अर्धे हिंदू इथले हिंदू जे आमचे हिंदू भाऊ आहेत ते अर्धे लोक उर्दू उर्दूची भाषा वापरतात पण जास्त करून मुस्लिम समाज उर्दू भाषा वापरतो म्हणून आम्ही इथे उभे राहिलेलो आहे याचा विरोध कोणी केलेला नाहीये आम्ही जास्त वापरतो उर्दू भाषा म्हणून आम्ही इथे आलेलो आहे ही भाषा हिंदुस्थानची भाषा आहे कुठून बाहेरून आलेली नाहीये पण इथं जे तर राजनैतिक षडयंत्र चाललेलं आहे कोणी बीजेपीचा नेता, नेता एखादा कोणी काही बोलला असेल त्याच्या बोलण्यावरून हे रेल्वे स्टेशनवरील उर्दू नाव संपवण्याचं काम इथं केलं जात आहे याचा निषेध म्हणून आणि याचा विरोध म्हणून आम्ही इथं आलेलो आहे स्टेशन मास्तर जे इथले हेड आहेत त्यांना आम्ही भेटण्याचा प्रयत्न केला पण ते लिओ आहेत काही दुसऱ्या अधिकाऱ्यांना भेटल्यानंतर आम्ही त्यांना त्यांना बोलणं झालं ते म्हणले दोन दिवसामध्ये तुम्ही परत या इन्चार्ज ज्यावेळेस येतील त्यावेळेस आम्ही त्यांना भेटू त्यांना निवेदन देऊ आम्हाला ते लेटर त्याचं प्रत दाखवा की हे उर्दू नाव हटवण्याचं लेटर तुम्हाला कुठून भेटलेलं आहे याचा आम्हाला जो जोपर्यंत उत्तर भेटणार नाही तो परन्त हम जो है तो रेलवे स्टेशन ला चक्कर मारत रहो आसा प्रमाण प्रोटेस्ट इतना करो आज जो है एसडीपी औरंगाबाद जिला कमेटी आज रेलवे स्टेशन के ऊपर यहाँ पर आए है यहाँ पर आकर हमने जो है जो स्टेशन मैनेजर है उनके पास में गए लेकिन स्टेशन मैनेजर आज यहाँ पर मौजूद नहीं है उनसे जो है तो हमारे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट समीर शाह ने फोन उन पर उनसे बात की उनका कहना है कि वो दो दिन ल्यू पे है आज ये रेलवे स्टेशन पे आने का मकसद ये है क्योंकि अभी यहाँ पर जो औरंगाबाद का नामांतरण हुआ नामांतरण होने के बाद में भी जो है तो स्टेशन का नाम चेंज नहीं हुआ था ठीक है खैर उसके बाद में जो है तो गवर्नमेंट ने औरंगाबाद का नाम चेंज करके यहाँ पे छत्रपति सहत्र, संभाजी महाराज के नाम से यहाँ पर जो तो बोर्ड लगाया है उसके साथ में तीनों लैंग्वेज के अंदर जो है तो यहाँ पर नाम जो है तो पेंट किया गया था पर आज देख रहे हैं अभी दो दिन पहले जो है तो फोटो सोशल मीडिया पे जो वायरल हो रही है आप पीछे बोर्ड पे देख सकते हैं है कि यहां पर बोर्ड पे सिर्फ दो ही लैंग्वेज के अंदर नाम लिखा हुआ है उर्दू को जो है तो गायब कर दिया गया है जिस तरह हमारे समीर साह साहब ने बताया सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये हमारे हिंदुस्तान की लैंग्वेज है कहाँ पर जो नए बोर्ड अभी पुराने बोर्ड तोड़कर नए बोर्ड लगाए गए नए बोर्ड पर भी उर्दू का नाम आना चाहिए था फिर उर्दू का नाम क्यों नहीं लिखा गया इसके पीछे कौन जो है साजिश कर रहा है यहाँ पर जो है माहौल को खराब करने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर ये नाम जो है तो फिर से वापस उर्दू का नाम जो है तो यहाँ पर लिखा जाए ऐसा हमने जो है यहाँ तो पे डिमांड की है और वो स्टेशन मैनेजर से भी हमने बात की है वो दो दिन के बाद आने वाले हम फिर से जो है तो दो दिन के बाद उनसे मुलाकात करेंगे कि आपको किसने आदेश दिया आपको किसके ऑर्डर पर आपने ये जो है तो उर्दू का नाम को यहाँ पर नहीं लिखा गया है इसमें देख रहे हैं कि नामांतरण जो, जो किया गया है एस ने उसका विरोध किया है पर फिर भी जो है तो ये हिंदू मुस्लिम की राजनीति करने वाली बीजी हुकूमत इन्होंने जो है तो जीआर निकाला जीआर निकाल के जो है तो इसको नाम को चेंज किया हम जो है तो संभाजी महाराज और शिवाजी महाराज का हम दिल से आदर करते हम बिल्कुल जो है तो उनके नाम के लिए हम उसको कोई हमको वो नहीं है पर ये जो इतिहास को जो है तो मिटाने की कोशिश जो बीजेपी गवर्नमेंट जो कर रही है और इसमें हिंदू मुसलमान का एंगल देकर सिर्फ सियासी फायदा उठाने के लिए इनके पास इनको शिवाजी महाराज और संभाजी महाराज से बीजेपी को कुछ लेना देना नहीं है ये सिर्फ इनके नाम से जो है तो सियासत करती है आज हम शहर के हालात देखते हैं किस तरह जो है स्मार्ट सिटी के नाम पर जो है तो सिर्फ भोपाल जो है औरंगाबाद को यहाँ पर दिया गया है तो हम ये नाम यहाँ पर जो तो उर्दू में जो है तो एस डी की तरफ से हम जो है तो यहाँ लिखवा कर रहेंगे हम दो दिन के बाद फिर आएंगे उनके बाद ये स्टेशन मैनेजर नहीं मिलने के बाद हमने सी के जो यहाँ पे इंचार्ज है उनसे मुलाकात की पर हम जहाँ पर भी गए सब गोल मोल इन्होंने बातें की है यहाँ पे खुला दिखाई दे रहा है इनको किसी किसी ने आदेश नहीं दिया ये किसी के जो है तो सियासी जो है तो यहाँ पर प्रेशर में आके ये नए बोर्ड चेंज यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन का काम भी चल रहा है पर जान जो है तो उर्दू को नाम को यहाँ पर नहीं लिखा गया जब तक नहीं लिखा जाएंगे हम इसके ऊपर जो है आवाज उठाएंगे आंदोलन करेंगे डिविजनल कमिश्नर पे जाएंगे नांदेड़ जो डिवीजन है वहां तक हम जो है तो इसको आवाज उठाएंगे और उर्दू का नाम वापस यहाँ पर लिखने के लिए हम जो है तो पूरी कोशिश करेंगे महाराष्ट्र टुडे मराठी ब्यूरो रिपोर्ट छत्रपति संभाजीनगर